सो फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल गरिमा रेसिपीज को सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं गरिमा और गरिमा रेसिपीज में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बताने जा रही हूं कि हम अपने डिश वॉशर का जो फिल्टर होता है उसको किस तरीके से साफ करते हैं, बहुत ही ज्यादा हैसल फ्री तरीके से एंड बहुत ज्यादा चीजों की भी जरूरत नहीं है। बहुत ही सिंपल एंड इजी तरीके से आज हम अपने डिश वॉशर के जो फिल्टर होता है उसको साफ करना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं मेरे फेसबुक पर। मेरे फेसबुक का लिंक ये रहा। So without wasting any time, let's get started. सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप यहाँ पर डिश वॉशर देख सकते हैं और हम डिश वॉशर के फिल्टर की क्लीनिंग करेंगे आज। तो सबसे पहले मैं डिश वॉशर को ओपन करती हूँ। यहाँ पर मैंने इस तरीके से डिश वॉशर को खोला है और जैसा मैंने डिश वॉशर खोला है आप ये देख सकते हैं कि डिश वॉशर में दो रैक्स हैं। जो सबसे नीचे वाली जो रैक होती है उसके बेस पे फिल्टर लगा हुआ होता है। तो सबसे पहले मैं इस वाली रैक को ओपन कर दूंगी, बाहर निकाल दूंगी और ये आप देख सकते हैं ये डिश वॉशर का फिल्टर होता है। इसको निकालना बहुत ही ज्यादा आसान है और यहाँ पर इंडिकेशंस भी दे रखे हैं। अगर इस तरफ होता है लेफ्ट साइड की तरफ लॉक है एंड अगर हमें अनलॉक करना है तो वो हमें राइट साइड की तरफ उसको थोड़ा सा मूव करना पड़ेगा तो वो अनलॉक हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं डिश वॉशर को इस तरीके से ऐसे घुमा के मैंने राइट साइड पर घुमा के इसको अनलॉक कर लिया और अनलॉक करने के बाद में मैंने इस फिल्टर को निकाल लिया। ये डिश वॉशर का फिल्टर है, एलजी डिश वॉशर का ये फिल्टर है एंड ये आप देख सकते हैं कि काफी गंदा हो रहा है। जो भी प्लेट्स में जो गंदगी होती है डिश वॉश होने के बाद में वो गंदगी इस फिल्टर में लग जाती है। तो हमें रेगुलर बेसिस पे फिल्टर को हमेशा साफ करते रहना चाहिए। तो ये मैं फिल्टर को अब साफ करने जा रही हूँ। अब आइए देखते हैं फिल्टर को कैसे साफ करते हैं। तो ये मैं सबसे पहले फिल्टर को साइड में रख देती हूँ और डिश वॉशर को हम बंद कर देते हैं। रैक को मैंने इस तरीके से बंद कर दिया और यहाँ से मैं डिश वॉशर को इस तरीके से बंद कर देती हूँ। और अब आइए देखते हैं फिल्टर को कैसे साफ किया जाता है। सो ये रहा डिश वॉशर का फिल्टर एंड यहाँ पर ये पूरी गंदगी लगी हुई है। बहुत ही सिंपल एंड इजी तरीका है डिश वॉशर के फिल्टर को साफ करने का। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले एक ब्रश लूंगी। जो भी आपका जो ब्रश है जो काम का नहीं है, जो यूज का नहीं है, वो मैं ब्रश लूंगी और यहाँ पर मैं लिक्विड सोल्यूशन लूंगी। ये मैंने लिक्विड सोल्यूशन लिया है। कोई भी जिससे आप अपनी डिश वॉशिंग करते हैं, जिससे भी आप अपने बर्तन धोते रेगुलर बेसिस पे, वो आप सोप सोल्यूशन ले लीजिए। इस लिक्विड सोल्यूशन में मैं ब्रश को इस तरीके से डुबा दूंगी और ये अब इस ब्रश के ऊपर अच्छी तरीके से लिक्विड सोल्यूशन लग गया है। और अब इस ब्रश की हेल्प से और लिक्विड सोल्यूशन की हेल्प से मैं इस फिल्टर को साफ करती हूँ। ब्रश हमने इसलिए यूज किया है क्योंकि हर कोने में ब्रश बहुत इजीली चला जाता है एंड जो ब्रश के जो ब्रिसल्स होते हैं वो इजीली फिल्टर के जो नेट है उसमें इजीली उसको क्लीन कर देते हैं क्योंकि इंटैक्ट हो जाते हैं। हम अंदर से भी साफ करेंगे। यहाँ पर हमने ब्रश की हेल्प से पूरा अच्छी तरीके से फिल्टर को साफ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर मैं स्कॉच ब्राइट लूंगी और स्कॉच ब्राइट को सोप सोल्यूशन में थोड़ा सा डिप करके एंड फिर वापस हम जो ऊपर जो डिश वॉशर के फिल्टर का जो एरिया है उससे क्लीन करते हैं। तो यहाँ पर मैंने स्कॉच ब्राइट लिया और इसको थोड़ा सा लिक्विड सोल्यूशन में डिप कर दिया और अब इसको इस तरीके से क्लीन करते हैं। जाली पर भी क्लीन कर देंगे और अंदर से भी क्लीन कर देंगे। ये हमने अच्छी तरीके से सोप सोल्यूशन से बिल्कुल क्लीन कर दिया है और अब हम इसको पानी से साफ कर देते हैं। ये मैंने पानी से अच्छी तरीके से साफ कर दिया है। ये हमारा फिल्टर बिल्कुल साफ हो चुका है। ये आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी कोई गंदगी नहीं बची है एंड बिल्कुल क्लीन हो चुका है। जो भी गंदगी होती है वो इस फिल्टर के जो नेट्स होते हैं उसमें रह जाती है। तो ब्रश की हेल्प से अगर हम उसको अच्छी तरीके से साफ करेंगे तो ब्रश के ब्रिसल्स इस नेट के अंदर तक जाते हैं एंड पूरी क्लीनिंग कर देते हैं। तो हमें बहुत ज्यादा चीजों की भी जरूरत नहीं है। बहुत ही बेसिक जो आपके पास में सोप सोल्यूशन होता है या जिस भी लिक्विड से आप अपने डिश वॉश करते हैं उसको यूज करना है एंड ब्रश को यूज करना है एंड आपका डिश वॉशर का जो फिल्टर है वो बिल्कुल साफ हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल भी गंदगी अंदर या बाहर बिल्कुल भी नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है डिश वॉशर के फिल्टर को हमेशा रेगुलरली आप साफ कीजिए। अगर रेगुलर इंटरवल्स पे साफ करेंगे तो इसकी जो नेट में जो गंदगी होती है, जो भी खाने पीने की जो गंदगी निकलती है डिश वॉशर की, जो फिल्टर करता है डिश वॉशर, वो इसमें बहुत गंदी तरीके से जमा नहीं हो जाएगी। और अगर डिश वॉशर के फिल्टर में गंदगी बहुत ज्यादा जमा हो जाती है और अगर हम उसको रेगुलर इंटरवल्स पे साफ नहीं करते, जो हमारे डिश वॉशर का जो आउटलेट है वो ब्लॉक हो सकता है, जिससे कि डिश वॉशर के अंदर पानी जमा होना शुरू हो जाएगा। तो मेक श्योर कीजिए कि आप फिल्टर को रेगुलर बेसिस पे आप जब भी आप डिश वॉशर यूज करें उसको 2 या 3 वॉश के बाद में आप फिल्टर को बिल्कुल धो दें, तो जिससे कि हमारा फिल्टर बहुत जल्दी गंदा नहीं होगा और हमारा डिश वॉशर भी खराब नहीं होगा। सो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं कि बिल्कुल क्लीन हो गया है। अब हम इस फिल्टर को डिश वॉशर में वापस लगा देते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं डिश वॉशर को वापस दोबारा से ओपन करती हूँ। ये मैंने इसका डोर ओपन किया डिश वॉशर का
और अब मैं इसकी जो नीचे वाली जो रैक है उसको आगे की तरफ पुल करती हूँ। यहाँ पर मैंने इसको आगे की तरफ खिसका दिया है और अभी मेरे हाथ में डिशवॉशर का फिल्टर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो ऑप्शंस लिखे हुए हैं, लॉक और अनलॉक का। तो सबसे पहले मैं डिशवॉशर को वापस इसी तरीके से पोजीशन कर दूंगी। यहाँ पर जो इसकी स्पेस थी यहाँ पर मैंने इस तरीके से लगा दिया डिशवॉशर को और अब हम इसको साइड में मोड़ के इसको लॉक कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने डिशवॉशर के फिल्टर को साफ करके और लॉक कर दिया है। तो बहुत ही ज्यादा सिंपल तरीका है डिशवॉशर के फिल्टर को साफ करने का एंड रेगुलर बेसिस पे अगर हम डिशवॉशर के फिल्टर को साफ करते रहेंगे तो कोई भी ब्लॉकेज नहीं होगी और हमारा फिल्टर भी नहीं खराब होगा और डिशवॉशर का जो आउटलेट है पानी जमा हो जाता है इसकी वजह से वो भी नहीं होगा। तो ना तो हमारा डिशवॉशर खराब होगा और हम तरीके से अपनी चीज को बहुत इजीली मेंटेन भी कर सकते हैं बहुत ही कम टाइम में। सो फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल एंड इजी तरीका है अपने डिशवॉशर के फिल्टर को क्लीन करने का। बहुत ज्यादा चीजों की जरूरत नहीं है। जिन चीजों से आप अपने बर्तन धोते हैं, जिस लिक्विड सोप से आप अपने बर्तन धोते हैं, बस उसका यूज करना है और सिंपल एक ब्रश की हेल्प से आप अपने डिशवॉशर को रेगुलर बेसिस पे बिल्कुल साफ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस ट्रिक को एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा एंड अपने कमेंट्स मेरे साथ में कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें।